हेलो दोस्तों, वेलकम टू एग्जाम विस्टा। इस वीडियो में हम फाइनल एनालिसिस करने वाले हैं। फाइनल कट ऑफ की जो डीडीए जेएसए एग्जाम का कट ऑफ था उसके एनालिसिस करेंगे। कंप्लीट डाटा एनालिसिस होगा। जो मेरे पास डाटा है मैं उसको लेके आपको बताऊंगा कि फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है। और हम दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देखो, टाइपिंग के क्वालिफाइंग रेशियो को ध्यान में रखते हुए, तो हमने परसेंटेज बोल लो या रेशो समझ लो, हमने 2% पे निकाली है। जो टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करेंगे स्टूडेंट, वो 30% पे निकालिए और 40% पे निकालिए। ठीक है, आपको ज़्यादा क्लियर होगा जब मैं आपको डाटा दिखाऊंगा। राइट, तो स्टार्ट करते हैं। देखो, पहली चीज़ तो ये कट ऑफ जो है 3-4 चीज़ों पे डिपेंड करती है। पहला तो होता है नंबर ऑफ वैकेंसी। देखो, नंबर ऑफ वैकेंसी जिस भी कैटेगरी की ज़्यादा होगी या ओवरऑल भी ज़्यादा होगी तो कट ऑफ जो होती है कम जाती है कंपेरेटिवली। ठीक है, और क्वालिफाई अभी देखेंगे टाइपिंग टेस्ट में जितने स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे वो, और उसके बाद जो बाकी कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं वो जनरल से कितना ज़्यादा मार्क्स लेते हैं, वो भी जनरल की कट ऑफ को इफेक्ट करती है। क्योंकि बहुत सारे जो कैटेगरी के कैंडिडेट्स होते हैं वो जनरल स्टैंडर्ड पे क्वालिफाई करते हैं और उसी से सिलेक्शन ले लेते हैं। ठीक है, और बाकी रेलेवेंट डाटा है, मैं आपको डाटा दिखाऊंगा। इस डाटा को देखने के बाद आप खुद भी अंदाजा लगा पाओगे कि हाँ कट ऑफ कितने के आसपास रहनी चाहिए। तो आप अपना जो व्यू पॉइंट है, अपना जो एक्सपेक्टेशन है कट ऑफ का, वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए ताकि हमें भी हेल्प मिले आगे एनालिसिस करने में। एक रिक्वेस्ट और है, इस वीडियो को आप पूरा देखना, तभी आपको डाटा जो है समझ आएगा, सारी चीजें समझ आएंगी। ठीक है, उससे पहले एक कल ट्विटर कैंपेन है, आप CHSL स्टूडेंट का जो कल ट्विटर कैंपेन है आप इसमें प्लीज सपोर्ट कीजिए। इतनी वैकेंसी है उनकी 5918, और 25,000 स्टूडेंट जो है वो फंसे हुए हैं इस टाइम पे। इनका जो प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो रहा, काफी टाइम हो गया, तो आप प्लीज कल ट्विटर पे इनकी हेल्प जरूर कीजिए। ठीक है, बात करते हैं आप कट ऑफ की। तो पहली चीज ये है, देखो यहाँ पे ये डाटा तो आपके पास होगा ही, ये इनफैक्ट सबके पास ही है। स्टेज 2 स्टेज 3 के लिए जो कट ऑफ गई थी वो ये थी। 10 स्टूडेंट बुलाए थे, ये तो आपको पता है। कट ऑफ कैटेगरी वाइज कितनी गई थी आप देख सकते हो यहाँ पे 88.484 यूआर की गई थी, ईडब्ल्यूएस की 78.078 गई थी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है कि यहाँ पे जो ये है, जो स्टूडेंट डिफरेंट कैटेगरीज के जो जनरल की कट ऑफ को क्वालिफाई कर रहे हैं वो कितने हैं। यहाँ पे देखो 244 जो है ओबीसी से है, एसटी से 10 है, और 33 एससी से है, और ईडब्ल्यूएस से 108 है। इतने स्टूडेंट के मार्क्स जो है वो 88.484 से ज्यादा है। ठीक है, एक तो डाटा ये हो गया हमारे पास। अब मैं जो डाटा आपको दिखाने वाला हूं उसमें मैं आपका पूरा टेंशन चाहूंगा और आप उसको ध्यान से देखना मैं क्या बात कर रहा हूं, और आप ध्यान से सुनना, और सारी चीजें देखेंगे उसमें। बस आप ध्यान से सुनते रहना और आप अपना भी एनालिसिस कर सकते हो कि आपके मार्क्स कितने हैं, और आप कट ऑफ को क्वालिफाई करोगे नहीं करोगे, या आप वहां आसपास कहाँ पे रहने वाले हो। ठीक है, तो ये डाटा है। आप देखो यहाँ पे मैंने टोटल वैकेंसी लिखी हुई है, आप देखो 292 टोटल वैकेंसी है, यूआर की 81 है, ईडब्ल्यूएस की 19 है, ओबीसी की 119 है, 119, और एससी की 43 है, और एसटी की 30 है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये यहाँ पे देखो, ये यूआर स्टूडेंट जो हैं यूआर कैटेगरी के, उनके मैक्सिमम मार्क्स 120 हैं, और इस रेंज में जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, 120 से लेके 95 तक जिनका स्कोर रहा है वो है 152। ये मैं यूआर की बात कर रहा हूँ सिर्फ। ठीक है, और ये क्या है 30% 40%, ये चीज है कि अगर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो स्किल टेस्ट में वो 30% स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे, तो यहाँ से भी 30% क्वालिफाई करेंगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ से क्वालिफाई करेगा और 30%, तो 45 स्टूडेंट जो है यहाँ से क्वालिफाई करेंगे जिनके मार्क्स इस रेंज के बीच में होंगे, और 40% क्वालिफाई करते हैं स्किल टेस्ट, तो 60 स्टूडेंट जो है वो कैंडिडेट होंगे जो 120 से 95 के बीच में मार्क्स ले रहे होंगे। ऐसे अगर हम 120 से 90 के रेंज में बात करें यूआर कैंडिडेट की, तो 289 स्टूडेंट आ रहे हैं। ठीक है, ये चीजें मैंने एक्सेल पे निकाली हैं, उसी के बेसिस पे बोल रहा हूं मैं, ये इस डाटा पे आप कंप्लीटली रिलाई कर सकते हो। ठीक है, और 86 यहाँ पे बात करते हैं तो 86 स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे अगर 30% स्किल टेस्ट क्वालिफाई करते हैं। तो ऐसे ही मैंने अलग अलग कैटेगरी की निकाल रखी है, आप देखो यहाँ पे
ओबीसी की अगर 115 मैक्सिमम मार्क्स गए हैं और 85 की रेंज में बात करें कितने स्टूडेंट है तो 455 है। अगर इसका 30% क्वालिफाई करते हैं ओवरऑल का तो 136 स्टूडेंट हैं जो क्वालिफाई कर देंगे। 40% बात करें तो फिर तो ये ज्यादा होता रहेगा, मैं मिनिमम 30% लेके बात करता हूँ इस टाइम पे, ठीक है। तो ये चीज देखो, यहाँ पे देखो ये सेम चीज यहाँ पे है। अगर मैं रेंज 115 से लेके 93 करता हूँ तो 135 स्टूडेंट है। ऐसे ही ईडब्ल्यूएस, देखो ईडब्ल्यूएस में तो मैं 93 रेंज ही नहीं लिखी, क्योंकि यहाँ पे देखो ईडब्ल्यूएस में 108 स्टूडेंट तो वो है जिनके 88.484 से ज्यादा मार्क्स हैं। तो अगर हम इसका 30% निकालें, इनफैक्ट 20% भी निकाल दें, मान लें 20% क्वालिफाई करते हैं मिनिमम, ठीक है, तो यहीं से 20 स्टूडेंट आ जाएंगे तो 119 इनकी जो वैकेंसी यहीं से फिल हो जाएगी। ऐसे अगर यूआर की बात करें तो यूआर की देखो आप, अगर 95 और 90 के बीच में अगर देखें तो ये 81 लाई करेगा। यहाँ पे देखो 81 लाई करेगा, क्योंकि 30% से बात करें तो 45 तो है यहाँ से, जो कि 120 से 95 तक है, और यहाँ पे 86 है, तो कहीं ना कहीं इसके बीच में रहने वाला है, ठीक है। आपको अंदाजा लग रहा होगा। ऐसे ही मैंने एससी के लिए रखा है। देखो एससी की वैकेंसी कितनी है, 43, ठीक है। और यहाँ पे एससी की अगर मैं रेंज की बात करूं तो मैक्सिमम स्टूडेंट जिसने एससी कैटेगरी से स्कोर किया है वो जो है 100 मार्क्स है, और 75 की रेंज में 234 स्टूडेंट आ रहे हैं। अगर मैं इनका 30% निकालूं, जो कि हमारा एक्सपेक्टेड है कि इतने परसेंट स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे स्किल टेस्ट को, तो 70 स्टूडेंट तो यहीं से आ जा रहे हैं। तो ओबीसी माफ कीजिए एससी का तो 43 यहीं से फिल हो जाएगा, ऐसे ही एसटी का फिल हो जाएगा। यहाँ पे देखो 30 है वैकेंसी, अगर हम 30% लेके बात करते हैं तो इस भी रेंज में कितने आ जाएंगे, 94 से 70 के बीच में 42 स्टूडेंट, ठीक है। और बाकी ये डिफरेंट कैटेगरीज के जो स्टूडेंट हैं जो जिनके मार्क्स यूआर से ज्यादा है, वो क्या करेंगे, यूआर की जो कट ऑफ है उसको बढ़ाने का काम करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको चीज समझ आ रही होगी। अब आपको अंदाजा लग गया होगा कि कट ऑफ क्या रहने वाली है, कितने आसपास रहने वाले हैं आप कट ऑफ के, जो आपके मार्क्स हैं, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस डाटा को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। तो देखते हैं, तो ये है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। मेरे हिसाब से जो है 95 के अराउंड रहेगी यूआर कैटेगरी की, ±2 यहीं आसपास रहने वाली है, क्योंकि आप यहाँ पर देख ही रहे हो ना कि 30% अगर हम ले रहे हैं तो 45 और यहाँ पे 90 और 95 के बीच में ही रह रहा है। जो रेंज है 81 स्टूडेंट का, इसी के बीच में रह रहा है। ऐसे ही 85 ±2 या 3 आप समझ जाओ मैक्सिमम यहाँ पे रहने वाला है। ओबीसी का, एससी का 75 और एसटी का 70, ठीक है। तो ये फाइनल कट ऑफ एनालिसिस थी हमारी। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ट्विटर कैंपेन और इंस्टा पे फॉलो करने के लिए, ट्विटर कैंपेन करने के लिए आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं ट्विटर पे, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, और भी इंपॉर्टेंट लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हो। तो ये हमारी एनालिसिस थी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एग्जाम विस्टा। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। अगर आप पहली बार तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत टाइम लगा इस एनालिसिस में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस चैनल। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।